2025 में कुछ लोग पल्सर NS 400 लेने से पहले 10 बार सोच रहे हैं। नहीं, बाइक में कुछ प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम उनके पुराने ओनर्स के रिव्यू की तरफ से है। यस, एक 2.75 लाख में आने वाली गाड़ी 400 सीसी 40 bhp 35 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क कुछ लोगों ने ले ली है, जिससे वो बैलेंस नहीं हो रही है और क्रैश हो जा रहे हैं। वो रिजल्ट देख के अपकमिंग ओनर्स पल्सर 400 से थोड़ा पीछे हट रहे हैं। भाई याद रखना, मोर पावर कम्स विथ मोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज। तो बाइक में गलती नहीं है भाई, गलती तुझ में है। सो ड्राइव स्मार्ट एंड स्टे सेफ। थैंक यू।